आलू एक घड़ी खरीदता है और दादी को देता है। फिर दादी उस घड़ी को अपने खेत में रख देती है। अगले दिन जब दादी और आलू एक दूसरे को देखते हैं तो खेत घड़ियों से भरा होता है। फिर दादी और आलू उन घड़ियों को तोड़ते हैं और उन्हें बाजार में बेचने ले जाते हैं। कुछ कछुए खेत में आते हैं और घड़ियों को तोड़ना शुरू कर देते हैं। जब दादी और आलू बाजार से वापस आते हैं तो कछुओं को देखकर बहुत गुस्सा करते हैं और दादी और आलू मिलकर कछुओं को मारते हैं और उन्हें भगा देते हैं।